बाकी इस फीमेल के मुझे नहीं समझ आ रही, इसको फालिज का अटैक हुआ है। इसको ना गर्मी में ना इसको फालिज हो गया है। हालांकि आप लोग समझ रहे होंगे कि ये पंजा टेढ़ा है, लेकिन पंजा टेढ़ा नहीं है। ये देखें, पंजा जब हम खोल के रखते हैं ना, पंजा बिल्कुल ठीक आया था। ये देखें, मसला ये है कि इसको फालिज हो गया। इसको फालिज का ही अटैक लगता है मुझे तो 100%। ये एकदम से टांग पे वज़न देना ही छोड़ गई है। पता नहीं, अब इसका इलाज तो कर रहा हूँ, लेकिन समझ नहीं आ रही कि इसके साथ करें तो करें क्या।